પરીક્ષિત લાલ નગરમાં પીવાના પાણીમાં જે પોલ્યુશનની ફરિયાદનો નિકાલ ન થવાથી નાગરિકોને જે પોલ્યુશનવાળું પાણી મળી રહ્યું છે એટલે કે પીવાની લાઇનમાં ગટરનું પાણી ભળી જવાના કારણે પરીક્ષિત લાલ નગર વિસ્તારમાં જે રોગચાળો ફાટી નીકળવાની સ્થિતિનું નિર્માણ થયું છે જેના કારણે પાણીજન્ય રોગચાળો વધી ગયો છે આ અંગે અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશનના વિપક્ષ નેતા સહેઝાદ ખાન પઠાણે આસિસ્ટન્ટ કમિશનર તેમજ એડિશનલ અને આસિસ્ટન્ટ સિટી ઇજનેરને પાણી પોલ્યુશનની સમસ્યાનો ત્રણ દિવસમાં નિકાલ કરવામાં નહીં આવે તો અધિકારીઓ ઘરમાં પોલ્યુશન વાળું પાણી નાખવામાં આવશે તે પ્રકારની ચીમકી આપી છે જે રીતે ત્યાં હાલ પરીક્ષિત ના માં સ્થિતિ દયનીય બની છે ગટર વાળું પાણી પીવાના કારણે ત્યાંના લોકો

ठीक है ये जो पानी है सबसे पहले आप लोग पी के बताइए क्या आपके अंदर दोनों में किसी में भी ताकत है या पानी पीने की आपके परिवार वालों में है या पानी पीने की ताकत सलमान भाई नहीं। आप पी सकते हो ये पानी मेरे विस्तार की जनता को आप इस प्रकार का पानी दे रहे हो इतने दिनों से मैंने आपको बीच में भी कॉल किया था कि इसका सॉल्यूशन लेकर आइए आप लेकर नहीं आए मैं अभी आया हूं जोन के अंदर विरोध पक्ष का नेता हूं अहमदाबाद के पूरे शहर की समस्या उठाता हूं अब जो पब्लिक ने मुझे चुन के भेजा अब मेरे विस्तार की पब्लिक को यदि ऐसा पानी पिला रहे हो और तीन साल की बच्ची जिसकी डेथ हो जाती है उसकी जिम्मेदारी आप लोग हैं। अब ये पी के बताइए पहले पानी आपके परिवार वालों को पिलाइए मेरी बात को हल्के में मत लेना आप लोग आप मुझे जानते नहीं हो अभी अच्छे से किस प्रकार की राजनीति मैं करता हूं छाती ठोक के राजनीति करता हूं मैं तीन दिन का समय दे रहा हूं आप लोगों को तीन दिन के अंदर यदि यह प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है मैं आपको वहां पे एक हजार लोगों के सामने खड़ा करूंगा भाई साहब आपके पहले जो एडिशनल थे यहां पे मेहता नाम था उनको पूछना मेरा इतिहास दो, आपके दो तीन पहले अधिकारी पहले ये ऑफिस पे लाके गटर का पानी डाला था मैंने उनके ऊपर आपके साथ वो बदतमीजी नहीं कर रहा हूं अभी क्योंकि तीन दिन का समय दे रहा हूं मैं तीन दिन के अंदर ये परीक्षित लाल नगर का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो ये पानी आपके घर पर लेकर आऊंगा मैं आई डोंट वॉन्ट टू लिसन एनी मुझे इसका सोल्यूशन चाहिए कैसे भी भाई साहब मैं पुलिस केस से डरता नहीं हूं दस पुलिस केस चलते मेरे पे तीन महीना जेल में रहकर आया हूं पब्लिक के लिए मैं पुलिस केसिस से डरता नहीं हूं दस पुलिस केस और लग जाएंगे ना तो भी राजनीति करूंगा लेकिन इसका सॉल्यूशन नहीं आ रहा है तो आप लोगों के भुगतना पड़ेगा भाई साहब और आप मुझे जानते नहीं हो अभी अच्छे से मैं जिस प्रकार की राजनीति पर उतर आया अगर तो आंदोलन होंगे आपके जोन में अभी तक मैंने एक आंदोलन नहीं किया जब से विरोध पक्ष का नेता बना हूं क्योंकि मेरा घर है यहां पर मेरा दाढ़ी लमड़ा वार्ड है यहां पर पब्लिक ने चुन के भेजा है मैं कुर्ता पजामा पहन के राजनीति करूं और मेरे घर पे आप इस प्रकार का पानी पिलाओगे तो ये नहीं पॉलरेबल होगा आपसे सलमान भाई आप सुन लेना आपके वार्ड के अधिकारियों को कह देना तीन दिन में सॉरी जमीन खोदनी है जमीन खोदिए पानी की टाकी साफ करानी है पानी की टंकी साफ कराइए मेरी पब्लिक को यह पानी पिलाया गया तो तीन दिन बाद आपका परिवार यह पानी पिएगा भाई साहब मुझे कैसे भी करने आपके कैसे भी करा के देना है दिन लगाओ रात लगाओ वहां पे आपके अधिकारी को कोई परेशान नहीं करेगा लेकिन इसका सॉल्यूशन आना चाहिए दिस इज माय लास्ट वार्निंग तीन साल की लड़की मर जाती है सत्तर सत्तर ऐसे अस्सी लोग एडमिट होते हो और आप लोग मजे कर रहे हो तो ये कौन से प्रकारियां कर रहे हो आप लोग यहाँ पर बैठ के और किसके विस्तार में कर रहे हो आप जो इंसान अहमदाबाद शहर के हर मुद्दे सदन में उठाता है बोर्ड में उठाता है आप उसी की जनता को परेशान करोगे सदन के अंदर बोर्ड आने वाला है दस दिन के बाद आप लोगों के कपड़े फाड़ दूंगा बोर्ड में मैं मैं बोलूंगा कि मेरे विस्तार की जनता के साथ आप लोग ये कर रहे हो मैं पूरे अहमदाबाद के पंद्रह हजार करोड़ रूपये चर्चा करता हूं बजट पर और आप मेरे विस्तार में यह पानी पिलाओगे लोगों को आप पी के बता देना मेरे को यह पानी तीन दिन के बाद यह मेरा लेटर है मुझे वहां पर पानी की टंकी बनवानी है की की जो पानी की टंकी है उसका कुछ भी बात करिए कमिश्नर से आपके भरत परमार छुट्टी पर है उनसे बात करना कि मैं आकर गया था ये आप लेटर रखिए हालांकि दृश्य जोया कि दक्षिण जोन कचेरी खाते आज विपक्ष नेता शहजाद खान पठाने स्पष्ट चिमकी उच्चारी કે જ્યાં પોલ્યુશનવાળું ગંદુ પાણી છે તેનું ત્રણ દિવસની અંદર કોઈ નિકાલ કરવામાં નહીં આવે તો અધિકારીઓના ઘરમાં આ ગંદુ પાણી છે તે નાખવામાં આવશે ત્યારે જોવાનું રહ્યું કે આ સ્માર્ટ સિટીના દાવા કરતાં તંત્રના અધિકારીઓ છે તે પોતાની આળસ મળીને એસીવાળી ચેમ્બરો છોડીને બહાર ફિલ્ડ ઉપર કામ કરે છે કે માત્ર શોભાના ગાંઠિયા સમાન અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશનના અધિકારીઓ જે દર વખતે જસ્ટ લેતા હોય છે સ્માર્ટ સિટીનું તેવું બની રહેશે તે હવે જો રહ્યો દર્શક મિત્રો એન્ડ કવરેજ ન્યૂઝને આપ લાઇક કરી લો સબસ્ક્રાઈબ કરી લો અને શેર કરવાનું ભૂલતા નહીં